आज दुनिया में बहुत से लोग कहते हैं ये अरब कटके क्यों नहीं कर रहे भाई अरब का तीन बड़ी जंगे लड़ चुके हैं ये जो लोग इल्जाम लगाते हैं ना कि अरब चुप करके बैठे हुए हैं मिस्र क्यों नहीं कर रहा मिस्र की सरहद मिलती है इसराइल से शाम की सरहद मिलती है उर्दून और लबनान की सरहद मिलती है ये सारे मुल्क तीन बड़ी जंगे लड़ चुके हैं इसराइल के खिलाफ लेकिन पता किसको हुई है इसराइल क्यों उसके पीछे कौन था उसके पीछे अमेरिका था तो आप अपने मुल्कों को बुरा भला कहकर इससे कुछ भी हासिल होने वाला नहीं है इससे इनका वजूद भी खत्म हो जाएगा तीन बड़ी जंगे हो चुकी है तमाम अरब कंट्रीज मिलकर इसराइल पे हमला करते हैं। लेकिन उसके नतीजे में नुकसान हुआ? यूनाइटेड नेशन ने जो लकीर खींची थी ना यहूदियों के लिए यहूदी उस लकीर को क्रॉस करके आगे बढ़ गया और अस्सी फीसद फिलस्तीन पे यहूदी ने कब्जा कर लिया और ये गजा की पट्टी जो आज है और जिसको वेस्ट बैंक कहा जाता है इस गजा की पट्टी पे मिस्र का कब्जा हो गया जो ईस्ट में है। और वेस्ट बैंक पे उर्दून का कब्जा हो गया बीस फीसद इलाका में से आधा उर्दून के पास और आधा आधे से कुछ कम मिस्र के पास चला गया बाकी अस्सी फीसद किसके पास आ गया इसराइल के पास फिर नाइनटीन में बहुत बड़ी वॉर हुई मैं उन लोगों को बता रहा हूँ जो हर वक्त इस्लामी हुकूमतें जो रही सही रह गई है ना हर वक्त इनको बुरा बुला कहते रहती है ये कुछ नहीं कर रहे हैं यार कुछ नहीं कर रहे तीन जंगी लड़ चुके हैं जब तक तुम्हारा पाप पीछे खड़ा हुआ है ना अमेरिका उस वक्त तक ये मसला हल नहीं हो सकता पीछे वो खड़ा हुआ है अब क्या है नाइनटीन 1967 में ये तमाम कंट्रीज जो भी इसराइल को घेरे हुए हैं ये सब मिलके प्लान बनाते हैं अरब मुद्द होते हैं इसराइल को एक ही दफा में सफा इस्तीजे मिटाना है इसराइल की खुफिया एजेंसियां इतनी होशियार इतनी कि पहले इतना मिल जाती है और मिस्र के जहाज जो बम्बारमेंट के लिए जाने थे इसराइल पे हमला करना था वो खड़े खड़े बहुत सारे जहाज एयरपोर्ट पर इसराइल तबाह कर समस्त राष्ट्र नायक सब देखते हैं सऊदी अरब बोले कतार समस्त अरब राष्ट्र को बोलें তারা সবাই তাদের কুর্সি গদি নিয়ে ব্যস্ত কিন্তু তাদের একটা প্যারেশানি তো অবশ্যই আছে তারা হয়তো এটাও ভাবতেছে যে আমরা যদি আমি সৌদি আরব থেকে আসছি এবং আলেমদের সাথে তো কথা হয় এবং আমাদের সালাফি আলমদের সাথে আমাদের অনেক কথা হয় তারা যেটা আমাদেরকে বললেন আপনি জেনে নেন আমরা সালাফিরা সৌদি আরবকে যত বন্ধু মনে করি যত আপন আমাদের এই রূপরেখা নিয়ে বহু মুনাফেক আছে যারা সৌদি আরবের শত্রু জানেন সৌদি আরবের শত্রু সৌদি আরব যদি এখন ধরেন অ্যাটাক করেই নেয় ইসরায়েলকে সৌদি যদি করে না আপনি দেখতে পাবেন এই শিয়া মার্কা মুনাফেকরা ওই সৌদির দিকে অ্যাটাক করে বসবে বুঝেন যাদের ইমামদের পেছনে নামাজ পড়া আপনাদের হুজুরা জায়জ মনে করেন বুঝেন কথা আর সেই রাষ্ট্রের নায়ক কিসের ভিত্তিতে যুদ্ধ করতে যাবে কারণ তারা আমাদের চাইতে খুব ভালো করে জানে যে আমাদের মধ্যে মুনাফিকের সংখ্যা বেশি আছে ইরান লাগিয়ে দিয়ে ইরান পেছন দিকে সরে যাবে ইয়ামানি সরে যাবে দুবাই সরে যাবে কারণ দুবাই তো অলরেডি চলেই গেছে আমেরিকার দিকে এই রকমের এগুলো বড় বড় ব্যক্তিদের বক্তব্য আমরা বলতে গেলে বলবে আবার হুদ্দোবাজি করে কিন্তু আমাদের ছোট্ট বিদ্যা থেকে যেটা আমরা বুঝি যে আমরা যেই শাসকদেরকে দোষারোপ করি সৌদি আরব তো মূল টার্গেট বানাইছি যে এর দোষ এ কেন অ্যাটাক করে না তবে জেনে নেন জি জেনে নেন যদি তাকে আপনি সাপোর্ট করেন যদি তাকে বলেন ওয়াদা করেন যে আমরা থাকবো আপনার পাশে যদি ওই যে কি বলে ইন্দোনেশিয়া মালয়েশিয়া তারা সব মুসলিম রাষ্ট্র যদি সৌদি আরবকে দায়িত্ব দেয় যে আপনি যান আমরা সাথে আছি আমরা মুনাফিক করব না তারপর দেখেন রেজাল্টটা কি